ओम जी के लिए बहुत ही शानदार क्यूट सा रिंगटोन लेकर आए हैं। यदि आप लोगों को भी किसी अन्य नाम का रिंगटोन या शायरी सुनना पसंद है तो नाम लिखें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ओम। ओम यानी बहुत ही पवित्र मंत्र, ईश्वर, ब्रह्मांड, शांति, सृष्टि और दिव्य ऊर्जा का प्रतीक यानी ओम। ओम जी कहाँ है, कहाँ भाव खा रहे हैं? भाव खाना नहीं है, चाय खाना है, चाय पीना है, खाना खाना है और जल्दी से फुर्तीले तरीके से फ़ोन भी उठाना है। तो देर ना करें, जल्दी से फ़ोन उठाकर हेलो बोले। ओम जी प्लीज़ पिक अप द फ़ोन।